अबाबील, जिसने अल्लाह ता के हुक्म से खाना काबा की हिफाजत की थी। उस परिंदे के बारे में 7 अमेजिंग फैक्ट। फैक्ट नंबर 1, अबाबील 10 महीने तक बगैर जमीन पर उतरे उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 2, अबाबील दुनिया का इकलौता ऐसा परिंदा है जो उड़ते वक्त हवा में ही सो सकता है। फैक्ट नंबर 3, अबाबील 65 किलोमीटर की रफ्तार से उड़ सकता है। फैक्ट नंबर 4, अबाबील कुछ देर हवा में पर चलाने के बाद उड़ता ही चला जाता है। फैक्ट नंबर 5, अबाबील 3 साल से लेकर 20 साल तक जिंदा रहता है। फैक्ट नंबर 6, अबाबील हवा में ही अपनी खुराक खा लेता है। फैक्ट नंबर 7, अबाबील 14,000 किलोमीटर तक बिना रुके उड़ सकता है। सुभान अल्लाह।